Now coming to this important topic, it's lateral displacement of fringes. Okay, last class में हमने यंगस डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के बारे में पढ़ा था कि यंगस डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट क्या होता है, किस तरह से उन्होंने परफॉर्म किया था उसको. ओके, सो आई विल शो यू लाइक दिस कि अगर हमारे पास इस तरह से यहाँ पे दो स्लिट्स हैं लाइक दिस वे, इफ वी हैव अ स्लिट देयर लाइक दिस एंड वी हैव सम स्लिट हियर, देयर आर टू स्लिट्स. ओके, लेट इट बी एस वन एंड लेट दिस स्लिट बी एस टू, राइट. अब यहाँ पे एक स्क्रीन रख लीजिए, आप मान लीजिए देयर इज अ स्क्रीन राइट देयर, तो इस तरह से तो जो लाइट यहां से निकलती है दैट विल ट्रेवल फ्रॉम एस वन टू सम पॉइंट से फॉर एग्जाम्पल पी, ओके, ऑन दिस स्क्रीन. और लाइट फ्रॉम एस टू विल ऑल्सो ट्रेवल एंड विल रीच टू दैट पॉइंट पी, ठीक है. फिर हमने कहा था ये जो पॉइंट पी है ना, यहां से यहां तक मान लीजिए डिस्टेंस y पर है फ्रॉम द सेंटर, तो दिस पॉइंट पी मे बी द पॉइंट ऑफ कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन और इट मे बी द पॉइंट ऑफ डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन. ओके, इन दोनों लाइट रेज के बीच में जो पाथ डिफरेंस है दैट इज डेल्टा एक्स, दिस वन हियर टू हियर डेल्टा एक्स, दिस पाथ डिफरेंस डेल्टा एक्स, दिस पाथ डिफरेंस वॉज इक्वल टू, ओके, इट वॉज कैलकुलेटेड एज y d by d, ओके, इट वॉज y d by d, राइट, या ओके, दिस वॉज द पाथ डिफरेंस राइट बिटवीन दीज टू वेव्स. Now, if this power difference delta x is equivalent to n lambda, means y d by d is equivalent to n lambda, or then this condition says that there will be a bright spot on the screen. Okay, and if this power difference is equivalent to 2n plus 1 lambda over 2, right? Then we say y d by d is equal to 2n plus 1 over 2 into lambda. Then this will be a dark spot. Okay, we have discussed this physics in last lecture, right? Okay, if there is power difference which is equal to n lambda, then there will be bright spot at this point. And if there is a power difference which is equal to this 2n plus 1 by 2 into lambda, then there will be a dark spot here. Okay, so this y. This y is nothing but it is the position. Okay, it is the position of what? Of dark or bright spot. It may be a position of dark or bright spot. Right? Right? Depend करता है किस चीज पे? Depend करता है कि wavelength, ये जो power difference है ये कितना है, ठीक है. If it is n lambda, then this is a bright spot. If it is not n lambda, if it is 2n plus 1 divided by lambda by 2, then it is dark spot. Okay? Anyways, this gives us the displacement. From the center to the bright spot or to the dark spot, right? Okay, what will happen if I do one thing? अगर मैं एक slab लेके आऊँ, thick slab कोई, ठीक है? Slab को मैं यहाँ पे रखूँ, ठीक है? Glass slab, मैंने इस glass slab को यहाँ पे रख दिया, like this. Okay, I placed the glass slab inside the what? In the path of this light ray, जो यहाँ से S1 से जा रही है, उस light ray के path में मैंने क्या कर दिया? मैंने इस glass slab को रख दिया. Okay, I placed it there, right? Now tell me one thing, what will happen? अब light को इस glass slab में भी pass होना पड़ेगा, ठीक है? And you know that कि light की speed जो होती है, that is maximum in air, okay? And in all other mediums, this speed decreases. जो भी mediums होते हैं, सब mediums में क्या होता है? Decrease होती है ये, ठीक है? It decreases, right? So लाइट को कुछ ज्यादा टाइम लगेगा अब, ठीक है? लाइट को ज्यादा टाइम लगेगा टू ट्रेवल थ्रू ग्लास स्लैब, ठीक है? सो यहां पे क्या होगा? व्हेन अ ग्लास स्लैब इज इंट्रोड्यूस्ड इन पाथ ऑफ रे फ्रॉम एस वन It will take more time to reach what point P, है ना? To reach point P. Light को अब थोड़ा ज्यादा time लगेगा point P तक पहुंचने में, ठीक है कि नहीं? अगर मैं मान के चलूं कि इस glass slab की जो refractive index है that is mu, mu है इस glass slab का refractive index and T is what? T
is the thickness of this slab. Okay, T is the thickness. Right? So light को थोड़ा सा ज्यादा time लगेगा. ठीक है? तो यहाँ पर जो fringe बनता है अभी, जो fringe अभी बन रहा था, whether it will be a dark spot or it will be a bright spot, ये अब यहाँ पे नहीं बनेगा. Okay? It will be shifted now. ये shift हो जाएगा. ठीक है? ये किसी और position पर बन जाएगा. Right? Okay, let me see. Let us assume that कि ये जो ब्राइट स्पॉट है ये शिफ्ट हो जाएगा इधर डाउन और अप. ओके, अब ये मान लो किसी एक पोजीशन पर, मान लो यहां पे बन जाता है. ठीक है? देन लेट मी से दिस डिस्टेंस इज वाई प्राइम. ओके, सो ये जो फ्रिंज है ये शिफ्ट हो गया. राइट? क्योंकि अभी देखो, अभी सिचुएशन कुछ और थी पहले. ठीक है? सीधा लाइट रेज आ रही थी विदाउट पासिंग थ्रू एनी टाइप ऑफ मीडियम एक्स्ट्रा. लेकिन अब जब मैंने यहाँ पे ग्लास स्लैब रख दिया तो लाइट विल टेक सम टाइम इन ऑर्डर टू मूव through this glass slab. Okay, it has to go through the glass slab, right? So इसे कुछ time लगेगा. Am I right? इसे कुछ time लगेगा travel करने में. ठीक है? अब जो होगा ना, ये fringe shift हो जाएगा. Let us suppose अब ये fringe कहाँ पे पहुँच गया? Y prime पर ये fringe पहुँच जाएगा. Okay? ठीक है ना यहाँ तक? अब ध्यान दो. I am defining important quantity here, which is called as मैं important quantity define करूँगा, जिसको हम कहते हैं optical path. Okay? Let me say you what do we mean by optical path. Optical path क्या है? ठीक है? मान लीजिए यहां से light travel कर रही है point A से यहां तक, point B तक. एक medium है और मान लो इस medium का जो refractive index है that's mu. Okay, mu is the refractive index of this medium. Okay, light is traveling from what? Point A towards point B. It's traveling. Okay, अगर हम देखें distance, कितनी distance light को travel करनी पड़ती है, तो यू मे सिंपली से सर इट इज ए बी. ओके, ए बी इज द डिस्टेंस जो लाइट को ट्रेवल करनी पड़ती है फ्रॉम ए टू बी. ओके, सो दिस ए बी इज इक्वल टू व्हाट? अगर यहां से यहां तक मान लेंगे एक्स है तो दिस ए बी इज इक्वल टू एक्स. राइट? ठीक है, लेकिन आपको याद रखना है कि लाइट जब ट्रेवल करती है ना तो उसकी स्पीड पर इस मीडियम का बड़ा एक असर रहता है ना. लाइट जब ट्रेवल करती है तो मीडियम का जो रिफ्रैक्ट इंडेक्स होता है वो स्पीड ऑफ द लाइट को चेंज करता है ना. ठीक? तो अगर मैं अब बताऊं तुम्हें ऑप्टिकल डिस्टेंस, मैं आपको बताऊं नहीं, अब आप मुझे डिस्टेंस मत बताओ, ऑप्टिकल डिस्टेंस या ऑप्टिकल पाथ बताओ आप मुझे. ऑप्टिकल पाथ इज इक्वल टू, ऑप्टिकल पाथ हम ऐसे डिफाइन करते हैं, ऑप्टिकल पाथ इज कितनी डिस्टेंस लाइट ने ट्रेवल की, ए बी, और मल्टीप्लाइड बाय इस मीडियम का रिफ्रैक्ट इंडेक्स क्या था, दैट्स म्यू. ओके, ठीक है? तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे ए बी इज एक्स एंड देन दैट इज म्यू. दिस इज द ऑप्टिकल पाथ. ओके, दिस इज द ऑप्टिकल पाथ. दिस इज कॉल्ड एज ऑप्टिकल पाथ. इट इज डिनोटेड बाय डेल्टा. ओके, डेल्टा इज द ऑप्टिकल पाथ. राइट? यू हैव टू कीप दिस थिंग इन माइंड. ओके, यानी जब हम इफेक्ट ऑफ मीडियम भी कंसिडर करेंगे, लाइट जब ट्रेवल करती है तो उसमें मीडियम का इफेक्ट रहता है. ठीक है? हम इफेक्ट ऑफ मीडियम को कंसिडर करके चलेंगे, फिर देखेंगे कि लाइट कितनी डिस्टेंस ट्रेवल कर सकते हैं. देन इट इज कॉल्ड एज ऑप्टिकल पाथ. ओके, देन इट इज कॉल्ड एज ऑप्टिकल पाथ. राइट? सो टेल मी व्हाट इज द ऑप्टिकल पाथ फॉर द लाइट रे एस वन पी. ठीक है? ऑप्टिकल पाथ, ऑप्टिकल पाथ फॉर एस वन पी इज, बता कितना पाथ है एस वन पी को. अगर देखा जाए तो लाइट यहां पर दो मीडियम्स में ट्रेवल करती है. ठीक है? पहले तो ये एयर में भी ट्रेवल करती है. ठीक है? और दूसरा ये जो ग्लास स्लैब है इसमें भी लाइट क्या करती है, ट्रेवल करती है. ठीक है कि नहीं? सो हम देखेंगे इस तरह से, ऑप्टिकल पाथ इन एयर प्लस ऑप्टिकल पाथ इन ग्लास स्लैब. ओके, व्हाट इज द ऑप्टिकल पाथ इन एयर, कितनी डिस्टेंस लाइट एयर में ट्रेवल करती है. देखो एस वन पी यहां से यहां तक माइनस टी. ठीक है? दिस इज द पाथ जो लाइट ट्रेवल करती है इन ईयर. तो एस वन पी माइनस टी. ओके, ईयर में तो ईयर का रिफ्रैक्ट इंडेक्स वन है. ओके, ईयर का रिफ्रैक्ट इंडेक्स वन 1.003 है, लेकिन मान भी मानेंगे. ठीक है? गिलास, अब गिलास में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करती है लाइट, टी, और उसका रिफ्रैक्ट इंडेक्स क्या है, न्यू. ओके, सो यू कैन से द ऑप्टिकल पाथ. ओके, ऑप्टिकल पाथ फॉर एस वन पी is nothing but it is S1P minus T plus mu T. Okay? This is the optical path for what? For the first light ray. Okay? I can write it like this way. S1P plus, in dono terms mein se T ko main common le raha hu, so it will be mu minus 1 into T. Is that clear? This is the optical path for what? For the first light ray S1P. Right? Similarly, zara bataiye first ke liye, second ke liye kitna hoga? सिमिलरली
फॉर लाइट रे जो दूसरी लाइट रे है एक्स टू पी, ओके व्हाट इज द ऑप्टिकल पाथ फॉर एस टू पी. ओके सेकंड लाइट रे इज ओनली ट्रेवलिंग इन एयर, राइट, देर इज नो अदर ग्लास स्लैब एक्स्ट्रा, सो इट विल बी एस टू पी डायरेक्टली मल्टीप्लाई टू वन रिफ्रैक्ट इंडेक्स, सो दैट विल बी एस टू पी. ओके दैट विल बी एस टू पी, इज दैट क्लियर. ठीक है, अब एक चीज मुझे बताओ आप यहां पे ऑप्टिकल पावर डिफरेंस कितना होगा. ऑप्टिकल पावर डिफरेंस शुड बी जीरो. ओके लाइट शुड टेक सेम टाइम इन ऑर्डर टू रीच फ्रॉम एस वन पी टू एस टू पी. ओके जितना टाइम लगता है ना एस वन इस रे को, पहली वाली लाइट रे को, यहां तक, यहां से यहां पहुंचने में, पी पॉइंट तक पहुंचने में, उतना ही टाइम इसको भी लगना चाहिए पॉइंट पी तक पहुंचने में. ठीक है, दोनों लाइट रे, अगर मैं इसको फर्स्ट रे कहूं, इसको सेकंड रे कहूं, फर्स्ट और सेकंड रे को सेम टाइम लगना चाहिए यहां तक पहुंचने में. ठीक है, तभी तो वो सुपर इंपोज हो जाएंगे ना, अदरवाइज सुपर पोजिशन इज नॉट पॉसिबल. ओके सो वी कैन से दैट ऑप्टिकल पावर डिफरेंस बिटवीन देम इज जीरो. ओके देयर इज अ पावर डिफरेंस, रिमेंबर देयर इज पाथ डिफरेंस बट देयर इज नो ऑप्टिकल पावर डिफरेंस. ओके ऑप्टिकल पाथ इज समथिंग डिफरेंट देन पाथ. ओके देयर इज नो ऑप्टिकल पावर डिफरेंस. लाइट को सेम टू सेम टाइम लगना चाहिए एस वन से पी तक जितना उसको लग रहा है एस टू से पी तक, यानी दोनों रेज को सेम टाइम लगना चाहिए इस पॉइंट तक पहुंचने में, देन दे विल बी सुपर इम्पोज, अदरवाइज सुपर पोजिशन इज नॉट पॉसिबल. ओके सो आई कैन से दैट ऑप्टिकल पावर डिफरेंस शुड बी जीरो. ऑप्टिकल पावर डिफरेंस शुड बी जीरो, दैट इज डेल्टा ऑफ एस वन पी माइनस डेल्टा ऑफ एस टू पी शुड बी जीरो, विच मीन्स दैट डेल्टा ऑफ एस वन पी शुड बी डेल्टा ऑफ एस टू पी. ओके दीज टू थिंग्स शुड बी सेम. ओके राइट. ओके सो यहां तक तो हमने देख लिया कि डेल्टा एस वन पी जस्ट इक्वेट्स टू डेल्टा एस टू पी. ओके देन व्हाट वॉज एस वन पी, आई गेस डेल्टा एस वन पी वॉज एस वन पी प्लस mu minus 1 into t and this was simply s to p. Okay, so I can write s1p minus s2p is equivalent to minus mu minus 1 into t. Okay, agar yahan se bhi main minus common nikalo to wahan wale minus ke sath cancel kar sakta hu. I can say s2p minus s1p is mu minus 1 into t. But what is s2p minus s1p? S2P minus S1P is power difference. Okay, so we can simply write it, it is power difference, not optical power, it's power difference. So that is mu minus 1 into T. Okay, so agar is tarah se screen thi, screen par ye central point tha, aur maine kaha fringe yahan par banta hai, theek hai, y prime par. To ye power difference ke liye humare paas formula hai, y d by d, hai na? That is equivalent to mu minus 1 into टी. ठीक है, तो आप यहां से निकाल सकते हो वाई प्राइम दैट इज म्यू माइनस वन इंटू टी कैपिटल डी बाय स्मॉल डी. ओके दिस विल गिव यू द पोजीशन ऑफ न्यू फ्रिज. ठीक है, नया जो फ्रिज बनेगा. ठीक है, इसी फॉर्मूला से एक और चीज निकाल सकते हैं हम लोग, टी कैन ऑल्सो बी कैलकुलेटेड, टी इज वाई प्राइम डी बाय डी डिवाइडेड बाय म्यू माइनस वन. ओके दिस फॉर्मूला, ठीक है, can allow you to calculate the thickness of glass slab. ठीक है, इससे आप क्या कर सकते हो, thickness of glass slab. ठीक है, glass slab की thickness भी आप इस formula से निकाल सकते हैं. Okay, so it shows that T is nothing but it is okay y d prime divided by this. Okay, I guess there is a mistake. It is like this. Sorry, it is d over capital D. थिकनेस ऑफ ग्लास स्लैब. ओके राइट,